हर घर में पानी की टैंक होती है, लेकिन क्या हर टैंक साफ होती है? सच यह है कि सालों तक साफ न होने से टैंक में मिट्टी और बैक्टीरिया जमा हो जाते हैं। यही पानी बीमारियां और स्किन प्रॉब्लम दे सकता है। एक्सपर्ट्स के अनुसार हर 6 महीने में प्रोफेशनल टैंक क्लीनिंग जरूरी है। होम प्लम्बिंग फिक्सिट लाया है दरभंगा, समस्तीपुर और मुजफ्फरपुर में मैकेनाइज्ड टैंक क्लीनिंग। हम सफाई नहीं, साइंटिफिक प्रोसेस फॉलो करते हैं। हमारा 6 स्टेप प्रोसेस सक्शन, हाई प्रेशर क्लीनिंग और यूवी ट्रीटमेंट आपकी टैंक को पूरी तरह हाइजीनिक और सुरक्षित बनाता है। लीकेज या ब्लॉकेज के लिए भी हमारे प्लम्बर तैयार है। आज ही कॉल करें 6207798648 पर या गूगल पर हमें सर्च करें।